जब अजान की आवाज आई तो सोनू निगम ने रोक दिया अपना शो। ऐसा क्या कह दिया सोनू निगम ने, फिर से मचा सोशल मीडिया पर बवाल। जब अजान की आवाज आई तो सोनू निगम ने रोकी अपनी परफॉर्मेंस। जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में एक लाइव शो के दौरान हुआ ये वाकया। लोगों का कहना है कि सोनू ने दिखाई धर्म का सम्मान, लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं कि फिर लौट आया पुराना विवाद। दरअसल 2017 में सोनू निगम ने अजान के लिए लाउड स्पीकर इस्तेमाल पर सवाल उठाया था, जिसके बाद काफी बवाल हुआ था। अब उनका ये वीडियो वायरल हो रहा है सोशल मीडिया पर। फिर वही दो राय